बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं पुणी आसूची बड़ सूचना नुआ अपडेट बंगोपसागर काली लघुचाप प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना पुणी बढ़ाऊँच बात्या भय 2 दिन पर पुणी बढ़ शीत हाड़भंगा शीत सांग को घन कुहुड़ी एपटे प्रबल वर्षा सतर्क सूचना। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आप देखुंत आज ताजा खबर तेज यह कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन आज भिडियो आम जाना ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानकु वीडियो को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंती पूर्व केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब कर सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बज रखतांतु। एबे शीतरे पुणी आसुछि बात्या पुणी आसुछि आउ एक लघुचाप राज्य में सुखिला पाग लगी रही बेले आसंता काली सुधा दक्षिण पूर्व बंगोपसागर सृष्टि हो पारे आउ एक लघुचाप एवं दक्षिण आंडमान सागर एक घूर्णिबलय सक्रिय रही तेज पानीपाग विभाग आकलन अनुसार आसंता काली सकाळे दक्षिण पूर्व बंगोपसागर लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होई पश्चिम दिगरे श्रीलंका उपकूल को गति करिबो। या प्रभाव में आसंता काली ठारू निकोबर द्वीपपुंज में प्रबल वर्षा आशंका करिछि पानीपाग विभाग। तेज लघुचाप बात्यार रूप नेब कि नहीं ता परवर्ती मुहूर्त स्पष्ट हो पारिबो किंतु वर्तमान आकलन अनुसार यार सीधासलख प्रभाव ओडिशा पर न पड़े भी वर्षा लगी रहिबो। तेबे सुखिला पाग लगी रही बेले आसंता 2 दिन राज्यर किछि स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा बेले किछि स्थान में स्वल्परू मध्यम वर्षा सह कुहुड़ी अनुभूत हेब। तेबे आसंता काली मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा कंधमाल कलाहांडी गजपति गंजाम पुरी बलांगीर सोनपुर बौद्ध अनुगुल कटक आदि जिले में मध्यमरू प्रबल वर्षा न कुहुड़ी कलबल करिब। सेपरी परदिन गजपति गंजाम कटक ढेंकानाल बलांगीर बौद्ध अनुगुल कोरापुट रायगड़ा नवरंगपुर मालकानगिरी स्वल्परू मध्यम धरणर कुहुड़ी देखा सह किछि जिले में वर्षा हेब। तेज आगामी 2 दिन जाए रातिर स्वाभाविक तापमात्रा रे कौनसी परिवर्तन हेबाकु नथिबा बेले परे परे धीरे धीरे 2 ରୁ 4 डिग्री जाए पारद खसिबार संभावना रही एवं पुणी शीत बढ़िबो। तेबे एथला वर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं आगकू नुआ अपडेट पई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आउ एक नुआ वीडियो रे से पर्यंत मु रहिली जय जगन्नाथ।